So here finally the stage is ready for the show. Myself Vidhinar, 2019 batch Indian Police Service Officer. Myself Nisha, Indian Forest Service 2019 batch. We welcome you to this evening. So today's cultural extravaganza. Tarang, so are you ready? So, are you ready? Yes. Are you ready? Yes. So generally it happens, like it will take some time to get into that momentum. So in order to get start the program, I would like to welcome all of you, our respected director sir, Amrita Madam, Vibhya Ma'am, Anita Rajendra Ma'am, and all the faculty, all the fellow OTs, choreographers, technical presence, all to this wonderful evening. To get started, I would like to invite respected director sir, Amrita Madam, Vibhya Ma'am, and Anita Rajendra Ma'am, and our film and financial secretary Jodi to lighten the lunch room. Please sir. Lord Ganesh, the god of wisdom and prosperity, is invoked at the beginning of auspicious occasion. Hearing today, our Charu and Payal from our IRTS will be performing Ganesh Vandana as Kuchipudi dance on the shlok of Mahaganpati composed by Muthuswami Dikshakar, bringing out the essence of today's cultural evening, which is all about celebrating the cultural diversity of our country. Please welcome Charu and Payal on this stage. Thirdly, we have Ms. Charu, who has very quick decision-making power.
God. And next, last but not the least, there is Pramod, whose shyly you will get to witness later on as well. So together as a team, I would kindly request Director General Sir to please come and release the newsletter. Land of Kathak, dancing on soulful melody of Mohe Rangto Lal to the beats and shape to you, fast rhythmic music of Garmore Pardesia, the dancers will take you along the fusion of the modern beats with the traditional dance moves. Please welcome to the stage Charu from Audit and Account Service, Prasanna from IP Tax, and Devika from MES. Thank you.
for taking us on this journey from Kuchipudi to Kathak with a blend of modern and tradition. अभी अभी एक पोयम सुनी है, आओ तुम्हें सुनाऊं, भारत माँ की बेटी की एक कहानी। नाम था जिनका सरोजनी नायडू। क्या हुआ? भूल गए, याद नहीं आ रहा है। Why not invite the poet himself on the stage? Ladies and gentlemen, please welcome Ise Khan from MES to recite his poem. आओ सुनाओ भारत की एक बेटी की कहानी। आओ तुम्हें सुनाओ भारत की एक बेटी की कहानी। नाम था उसका सरोजनी नायडू, थी वो बचपन से कलम की दीवानी। बचपन से था शौक उसे, बचपन से था शौक उसे कविताओं पढ़ाई लिखाई का। आगे चलकर यही शौक बना भागीदार आजादी की लड़ाई का। था उसमें ये हुनर अनोखा, था उसमें ये हुनर अनोखा, बीज गणित के सल्यूशन में कविता को लिख डाला। उम्र तो थी अभी बस 13, पर 1300 लाइन की द लेडी ऑफ लेक कविता को लिख डाला। जाके परदेश अपनी कविताओं का हुनर सबको दिखलाया, जाके परदेश अपनी कविताओं का हुनर सबको दिखलाया। भारत माँ की इस बेटी ने जग में भारत का मान बढ़ाया। विदेश से आकर वापस, विदेश से आकर वापस भारत माँ की इस बेटी ने गांधी जी का हरदम साथ निभाया। विदेश से आकर वापस भारत माँ की इस बेटी ने गांधी जी का हरदम साथ निभाया। करके हिंद की महिलाओं को एकजुट, करके हिंद की महिलाओं को एकजुट, आजादी की लड़ाई में उन्हें भागीदार बनाया। गांधी संघ भारत छोड़ो आंदोलन में नेतृत्व करने का गौरव पाया। गांधी संघ भारत छोड़ो आंदोलन में नेतृत्व करने का गौरव पाया। अपनी कलम की ताकत से देश को आजादी का मतलब समझाया। देश की आजादी में इसने भी कदम से कदम मिलाए थे, देश की आजादी में इसने भी कदम से कदम मिलाए थे। भारत माँ की इस बेटी ने अपनी जिंदगी के 21 दिन जेल में बिताए थे। प्लेग जैसी महामारी के दौरान बड़ी हिम्मत दिखलाई, तब जाके भारत माँ की ये बेटी केसरे हिंद कहलाई। The golden threshold, the bird of time, से दुनिया में प्रसिद्धि पाई। अपनी सुरीली आवाज के कारण वो भारत की बुलबुल कहलाई। उनकी अंग्रेजी की कविताओं में भी भारतीयता की आत्मा झलकती थी। हर जगह वह भाईचारे, महिला और शिक्षा की बात किया करती थी। नेहरू टैगोर और महर्षि आनंद भी करते थे उनका गुणगान। भारत माँ की यह बेटी थी गुणों में महान। आजादी के बाद पहली महिला गवर्नर होने का गौरव पाया। भारत माँ की इस बेटी ने हिंद की महिलाओं का सम्मान बढ़ाया। सलाम है भारत माँ की ऐसी महान बेटी को। नमन करूं मैं हर ताज को, वंदन अभिनंदन करूं मैं नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, हिंद कोकिला ताज को। थैंक यू। Oh,
सुख
Eternal. Thank you, sir. So, here we are going to do something. Sir,
time in the sense we have 1 to 12 and we have minutes. So you can think about any time. So it can be 12:34, 12 hour and 34 minutes. Or it may be, don't think that because I said that. So we have 9:15. So it's up to search tools. Can you please hold the mic? Please think about the time. So it would be better if sir can if that time is having some significance to sir's life, like something happened at that time, it is very personal. That would be better. So please don't tell to anyone. I don't want to see that also. Please write on that the time that is having your mind. One.
टू थ्री फोर वेरी डिसिप्लिन सर प्लीज सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन सर ओके ब्रेक सर सो आई विल बी पोस्टिंग समथिंग इन द व्यू एंड वंस यू गेट द रिसीव द मैसेज Don't say it loudly, just raise the hand so that I can understand the message is in the group, okay? Receive the message? Can anyone raise the hand? Okay, the message is in the group. So, okay, so this is my expectations, I don't know. It can be a change. So, like it's an all experiment, I can't claim 100% accuracy in this. Okay, sir. Sir, for the first time, can you please reveal the time that is in your mind? Yes, to the audience because they already know my prediction. 8:32. It was ma'am was doing this, doing some operation with that watch. I have not touched the watch yet. Can you please give the mic to ma'am? Ma'am, at what time you are stopped now? Now? Yes. Now so what is the time on the watch? 8:30. 8:31. Wow. Playing cards, how many cards are there? We have 52 cards. Ma'am, please think about the color of the card. Please think about the color of the card, okay? Please close your eyes. Close your eyes. Can you just close your eyes? So please repeat that card color in your mind again and again. Again and again. Red. Red. Is that a red color? Is that a red color? Yes. Okay, thank you. Ma'am, can you please think about the number? Ma'am, you have that number in your mind. For the first time, to the audience, can you please tell the number? To the audience, yes. Yes, which card you are thinking of? Yes, which card that is in your mind? No, the one card that you have selected. Three of hearts. Three of hearts, are you sure? Please hold this card. Please hold this card. Can you please tell everyone which card I have selected? Three of hearts. So you people were a good audience, you were supporting me throughout this show. I hope we will be continuing these shows throughout the FC. So thank you for the support, thank you. Nina Fazli saab ne kaha hai, kabhi kisi ko mukammal jahan nahi milta, kahi zavi nahi milti, to kahi aasma nahi milta. And this is called life. To capture that essence, we are having our next performance, which tries to portray the loving separation, both of which are inherent to life. Like they say, best love stories often remain incomplete, for such is life. Experimenting with shadows and reflections, this shadow dance performance tries to portray emotions through a contemporary dance performance. And for this performance, I would like to invite Bhavna ma'am from IPS 2014 batch and Mr. Madhu. Mr. Madhu is from our choreographer's team. We, all the participants, had put in a lot of hard work, but he is the one who has put in more efforts than all of us. So please welcome both of them on the stage. Boom, boom.
तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ, कहना चाहूँ भी तो तुमसे क्या करूँ, किसी ज़बान में भी वो लफ्ज़ ही नहीं कि जिन्हें तुम हो क्या तुम्हें बता सकूँ। Thank you.
all think that rags are about sitting, singing and or playing in very slow and boring things with only tabla and the old instruments, but that is not the case. Our Hindustani music is potential of blending with any other Western beat. That is why it performed in a semi-classical way. And now this is a tribute to Lata Devi. Contemporary performance by the team members Madhulika, Surabhi, Kapril, Tejaswi, Naveen and Harish.
चलती कुड़ी तू जानती पैर सत्ते नो पिछली पिछली क्या है रखी दिया तेरी
साहब ने एक प्रचलित शेर लिखा है, कितनी सच्चाई से जिंदगी ने कह दिया, तू नहीं मेरा तो कोई दूसरा हो जाएगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे, आज इस दिलकश शाम में एक बार फिर से हमारे बीच आ रहे हैं इसे खान अपनी अपनी प्रस्तुति लेकर, तो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। अभी इस तरफ ना निगाह करो कि मैं गजल की पलकें सवार लूं, अभी इस तरफ निगाह ना करो कि मैं गजल की पलकें सवार लूं, मेरा लफ्ज लफ्ज हो आईना तुझे आईने में उतार। मैं तमाम दिन का थका हुआ तमाम सबका जगा हुआ, मैं तमाम दिन का थका हुआ तमाम सबका जगा हुआ, जरा ठहर जा इसी मोड़ पे तेरे साथ शाम। कई अजनबी तेरी राह में मेरे पास से यूं गुजर गए, कई अजनबी तेरी राह में मेरे पास से यूं गुजर गए, जिन्हें देख के ये तड़प हुई तेरा नाम लेके पुकार। यूं ही बेसबक ना फिरा करो कोई शाम भर भी रहा करो, यूं ही बेसबक ना फिरा करो कोई शाम भर भी रहा करो, वो गजल की सच्ची किताब है उसे चुपके चुपके पढ़ा करो। कोई हाथ भी ना मिलाएगा जो गले मिलोगे तबाक से, कोई हाथ भी ना मिलाएगा जो गले मिलोगे तबाक से, ये नए मिजाज का शहर है जरा फासले से नया है। अभी राह में कई मोड़ है कोई आएगा कोई जाएगा, अभी राह में कई मोड़ है कोई आएगा कोई जाएगा, तुम्हें जिसने दिल से भुला दिया उसे भूलने की दुआ करो। मुझे इतिहास ही लगती है ये मोहब्बतों की कहानियाँ, मुझे इतिहास ही लगती है ये मोहब्बतों की कहानियाँ, जो कहा नहीं वो सुना करो, जो सुना नहीं वो कहा करो। By the team Forest Service. So this Forest Service group is to entertain all of us by showing the richness of diverse languages of the country through unique dance styles attached to each language. Let's welcome the performers for the language fusion onto the stage. Asking them which are the languages and which are the states that you are going to depict in this future. So the answer was like this: Jammu, Kashmir, Himachal Pradesh, Haryana, Uttar Pradesh, Sikkim, Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, Bihar, Meghalaya, Assam, Rajasthan, Nagaland, Dubai, Mizoram, Manipur, Maharashtra, Goa, Odisha, Karnataka, Jharkhand. I hope this will be a wonderful performance. And the team members are Kasturi, Nisha, Kajol, Venkatesh Prabhu, Rahul, Ram Sundar, Abhijit, Suresh. Let's welcome Team Forest. Bad tamiz dil, mare na.
हेलो
भंडारी, आप हमारे कुत्ते जिमी को पहचानते हैं? अरे कैसी बात कर रहे हैं सर, मैं तो आपके घर के एक चूहे तक को पहचानता हूँ। वो क्या है कि जिमी सुबह से मिल नहीं रहा है। तो सर आप एक काम क्यों नहीं करते, आप एसपी साहब को फोन कर दे, आपके दोस्त हैं, आपकी मदद करेंगे। नहीं नहीं, जिमी बहुत ही शरीफ कुत्ता है, उसे पुलिस की हवा भी नहीं लगनी चाहिए। आप ऐसा करें, दफ्तर की गाड़ी ले जाएं और राम सेवक के साथ मिलके जिमी को ढूंढने की कोशिश करें। पर सर वो ऑफिस की गाड़ी तो मैडम दिल्ली लेकर गई है ना। गाड़ी मैडम दिल्ली लेकर नहीं गई, वो तो ड्राइवर वैसे जरा टूर पे जा रहा था, गाड़ी खाली थी, मैडम साथ चली गई। हाँ, exactly, मेरा मतलब भी वही था कि गाड़ी अवेलेबल नहीं है। हाँ तो आप टैक्सी कर ले, जो भी किराया होगा बना लेना बिल कोई। ठीक है सर, मैं स्टेशनरी का बना लूंगा। हाँ ठीक है, लेकिन जरा जिमी को ढूंढने की कोशिश करो। वो तो ठीक है सर, पर वो टेंडर कौन खुलवाएगा? टेंडर्स, वो शर्मा जी मेरे घर पे जरा गैस का सिलेंडर छोड़ने गए हैं, जैसे ही आएंगे टेंडर्स हम देख लेंगे। आप जिमी को ढूंढने की कोशिश करें। अच्छा तो शर्मा जी आपके घर सिलेंडर छोड़ने गए। हाँ हाँ, आप जरा जल्दी जाएं। बेचारा भंडारी टैक्सी लेकर अपने घर जाता है, जहाँ उसकी पत्नी ये जानकर आग बबूला हो जाती है कि वो जिमी को ढूंढने जा रहा है, बिट्टू को नहीं। पर पत्नी के आगे किसी की चली है क्या भला? हैरान परेशान होकर भंडारी बिट्टू की खोज में निकल पड़ता है। उधर मिस्टर शर्मा, जो कि मिस्टर भट्टी की तरह ही ईमानदार और बॉस के पुजारी हैं, मिस्टर भट्टी के घर सिलेंडर पहुंचाकर भागे भागे दोबारा उनकी सेवा में हाजिर हो जाते हैं। सर जी, सर जी, सर जी, मैं जनाब की कोठी सिलेंडर पहुंचाने गया था, पता चला आपका कुत्ता गुम हो गया। क्या बताऊं मिस्टर शर्मा, मैं तो सुबह से ही बड़ा परेशान हूँ। जब भी कोई फाइल उठाता हूँ, जिमी का मुस्कुराता हुआ चेहरा मेरी आंखों के सामने आ जाता है। सर, जनाब की परेशानी मतलब हमारी परेशानी है, माय पर्सनल प्रॉब्लम सर। आप बोलो, शहर का पत्ता पत्ता छान मारेंगे। यार वो भंडारी को भेजा है, गया है बेचारा टैक्सी लेके। सर वो भंडारी, उस पर कैसे भरोसा कर लिया सर आपने? वो तो टैक्सी लेकर अपने बीवी बच्चों को पुष्पा दिखाने ले गया होगा। अगर मुझे पता चला कि भंडारी ने टैक्सी का मिसयूज किया है, तो मैं टैक्सी का पूरा किराया उसकी सैलरी से काट लूंगा और आज की उसकी एब्सेंट लगवा दूंगा। फिर भी सर, आप कहें तो मैं कोई कोशिश करूं। आप पहचानते हैं हमारे जिमी को? कैसी बात कर रहे हैं सर, जिमी ने तो खुद दो दफा अपनी दांतों से मुझे काटा है, ये देखिए कितने प्यारे निशान दिए उसने। अगर जिमी मिल जाए तो दूसरे हाथ पे भी कटवा लेना और निशान मैच कर लेना। ओके सर, टूथप्रिंट मिला लूंगा सर, पर वो टेंडर का क्या करना है? टेंडर्स को यार पोस्टपोन कर दो, बड़ी ही मेंटल टेंशन है, फिर कभी देख लेंगे। ओके सर। भंडारी के बाद मिश्र भट्टी शर्मा जी को भी ऑफिस के सबसे इंपॉर्टेंट काम अपना कुत्ता ढूंढने के लिए भेज देते हैं। फिलहाल कुछ ठेकेदार टेंडर पोस्टपोन होने का कारण समझने में परेशान हैं। ये तो टेंडर पोस्टपोन कर दिया भाई, ये तो घर की ही बात हो गई, जब चाहे टेंडर खोल दो, जब चाहे पोस्टपोन कर दो। मुझे लगता है अपना एमडी साहब ये मेरे खास पार्टी में इंटरेस्टेड है, पार्टी टेंडर पा नहीं सकी तो उसको पोस्टपोन करा दिया। हो सकता है ना यही चक्कर हो, नहीं छोटा नहीं चला था ना, टेंडर किसी अभी और पार्टी को जाना हो। अरे नहीं, अभी ऐसा नहीं हो सकता, टेंडर किसी और पार्टी को नहीं जा सकता। हमारे साहब बड़े ईमानदार आदमी है, एक बार इसे एडवांस रख लिया वो टेंडर उसी को जाता है। कहीं वो एडवांस आप ही से तो नहीं लिया है? अरे नहीं नहीं, हो सकता है कोई ड्यू रीजन हो। क्यों नहीं, क्यों नहीं, चलिए चलिए, टेंडर नहीं हुई तो क्या हुआ। मिस्टर भट्टी की सबसे बड़ी परेशानी इस समय यह है कि अपनी पत्नी प्रीति को जैकी की खोज आने की खबर कैसे दी जाए।
क्योंकि दुनिया में प्रीति अगर सबसे ज्यादा किसी को प्यार करती है तो वो है उनका जिंदगी। इसी बीच भंडारी का फोन आता है। हेलो। हाँ हेलो सर, मैं भंडारी बोल रहा हूँ सर। हाँ भंडारी बोलो, क्या अपडेट है सर? कॉन्ग्रेचुलेशन सर, कॉन्ग्रेचुलेशन। क्या जिमी मिल गया? नहीं सर, बिट्टू मिल गया, मेरे ब्रदर इन लॉ का लड़का मिल गया सर। शट अप नलायक, इडियट, डफर, कामचोर, तुम्हारा दिमाग ही नहीं चलता। मैंने तुम्हें जिमी को ढूंढने के लिए भेजा था, बिट्टू के लिए तो नहीं भेजा। सर मैं जिमी को ही ढूंढने निकला था, वो तो मुझे बिट्टू मिल गया। मैं तो अब तुम ऐसा करो, बिट्टू के लिए जाओ, तुम्हें जिमी मिल जाए क्या पता, डफर कहीं का। वो माई कौन, क्या बात कर रहा है बेसिक पैर की आदमी, बेवकूफ कहीं का है। ये सुबह से प्रीति का फोन भी नहीं लग रहा। सर मैं लैंडलाइन से ट्राई करूं? हाँ गुप्ता जी कोशिश कर लो, क्या पता लैंडलाइन से लग जाए। सर करता हूँ। सर लगता है लग गया, घंटी तो जा रही है। हेलो प्रीति जी हैं? हाँ बोलिए। बोल नहीं है सर। मैम मैं वो बोल रहा हूँ, एमडी साहब का सेक्रेटरी बोल रहा हूँ। हाँ गुप्ता जी, आपको तो मैंने पिछले वीक टिंडे लाने के लिए बोला था, आप भूल गए? मैम वो एमडी साहब को आपको जरूरी कुछ बात करनी है, जस्ट अ मोमेंट प्लीज सर, बात करिए। हेलो हाँ प्रीति कैसी हो? मैं ठीक हूँ, आप तो मेरी याद कैसे आ गई? वो क्या है कि हाँ बोलो क्या बात है? वो जैकी का सुबह से पता नहीं चल रहा। क्या? पता नहीं कहाँ चल गया, हो सकता है इधर उधर चला गया हो, शाम तक शायद वापस आ जाए। मुझे पहले ही पता था, इससे अच्छा तो मैं जिमी को अपने साथ ही ले आती। तुम घबराओ नहीं प्रीति, मेरे दफ्तर का पूरा स्टाफ जिमी को ढूंढने के लिए लगा हुआ है। अगर जिमी को कुछ हुआ ना तो मैं दफ्तर से रिजाइन दे दूंगा। वो एमडी ही क्या जिसका स्टाफ उसके कुत्ते की ध्यान ना रख सके। ठीक है रखो फोन। ठीक है। मिस्टर भट्टी, दफ्तर का पूरा स्टाफ जिमी को ढूंढने में लगाने के बाद प्रीति को पल पल की खबर देने के लिए सेक्रेटरी फिर से फोन करते हैं। हेलो हेलो मैडम, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के मुताबिक जुबली हिल, बंजारा हिल, गच्चीवाली और बेगमपेट की एक गली छान ली गई है, पर जिस कुत्ते का कुछ पता नहीं लगा। और कुत्ता कैसा कुत्ता? जिमी का मैडम। मिस्टर गुप्ता जी आपको जिमी को कुत्ता कहते हैं, शर्म नहीं आई? सॉरी मैडम, मेरा मतलब अपने जिम्मी जी का कुछ पता नहीं लगा है। मिस्टर बड़े शर्म की बात है, हमें खुद बड़ी शर्म आ रही है मैडम, बट वी आर ऑन द जॉब। साडा कुत्ता जिम्मी, साडा कुत्ता कुत्ता। सुना आपने, हम सरकारी कर्मचारी हैं, कुत्ता ढूंढ रहे हैं। वी आर ऑन द जॉब, वी आर ऑन ड्यूटी, डोंट डिस्टर्ब अस। मिस्टर भंडारी जिमी को ढूंढते ढूंढते गली गली घूम रहे हैं। अब जब उनके एमडी साहब का ऑर्डर ही है कि किसी भी तरह जिमी को ढूंढ के घर लेके आना है, तभी अचानक जिमी जैसा एक कुत्ता सड़क पर दिखाई पड़ जाता है। जिमी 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 मिल जा मिल जा मिल जा, अरे जिमी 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 मिल जा मिल जा मिल जा, ये जिमी, अरे मिल जा भाई, नहीं तो बॉस मेरी नौकरी खा जाएंगे। ये कुत्ता तो बिल्कुल अपने जिमी जैसा लग रहा है। ए जिमी जिमी जिमी, ए जिमी जिमी, भाई साहब ये कुत्ता काटता तो नहीं है? भाई आज ही कर रहा है, एक काम करो, अब बंद रहा ना, उसके मुंह पर हाथ लगा तब पता चलेगा काटता ही नहीं। नहीं नहीं भाई साहब, कैसी बात कर रहे हैं, फिर तो मैं यहीं ठीक हूँ। वैसे आपने कुत्ता कहाँ से खरीदा है? आपका मतलब? मेरा मतलब तो बस इतना ही है कि हमारे एमडी साहब का भी बिल्कुल एक ऐसा ही कुत्ता अब पता नहीं कहाँ गुम हो गया है। आपके पास इसकी कोई रसीद होगी? रसीद? रसीद तो क्या मतलब, हमने कोई कुत्ते कस्टम से खरीदे क्या, हजार से खरीदो भाई? अरे फिर भी कोई कागज तो होगा आपके पास इसका? कागज? कागज नहीं दिखाएगा,
नहीं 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 भाई साहब, जाता हूँ मैं, जाता हूँ। पर ये कुत्ता जिमी ही है, ऐसा लोग किधर से आएगा? जिमी एमडी साहब से जिमी के खो जाने की बेचैनी झेली नहीं जा रही है। एमडी साहब घर में जिमी की हाल खबर लेने के लिए फिर से फोन करते हैं। एक बार राम सेवक को फोन करके ही देख लेता हूं, हो सकता है जिमी घर पहुंच ही गया हो। हेलो, हाँ राम सेवक, जिमी आया क्या घर पे? आप जाने वाले कहाँ वापस आते हैं, जाने वाले की तो बस याद आती है। यार तुम्हें कितनी बार बोला है ये शेर वेर मुझे मत सुनाया करो। तो साहब ऐसे मौकों पर चुटकुले तो वैसे भी अच्छे नहीं लगते। अरे बकवास बंद करो, ये बताओ शर्मा जी आए थे क्या घर पे? शर्मा जी तो नहीं आए साहब, एक ठेकेदार साहब जरूर आए थे। ठेकेदार साहब, वो क्या कह रहे थे? कुछ नहीं, छह कुत्ते बांध गए घर पर, कह रहे थे कि सप्रेम भेंट है और टेंडर में थोड़ा सा ख्याल करें एमडी साहब हमारा। देख रहे हैं कितना बुरा दौर आ गया है, करप्शन का लेवल कितना गिर चुका है। मैं भी यही सोच रहा था साहब। अरे मैं तुमसे नहीं कह रहा। ठीक है साहब, तो मैं फोन रखूं? हाँ हाँ रखो रखो फोन रखो। सारा दफ्तर जिमी की खोज में लगा हुआ है। जब सब तरफ से जिमी का कुछ भी पता नहीं लग पा रहा है, तब मिस्टर शर्मा ज्योतिष के पास जिमी की कुंडली लेकर पहुंचते हैं, शायद यहां से कुछ सॉलिड खबर मिल जाए। ज्योतिष की भविष्यवाणी लेकर मिस्टर शर्मा अपने बॉस के पास पहुंचते हैं, मिस्टर भट्टी। जहां जैकी के मरने की खबर से अंदर ही अंदर खुश हैं, वहीं प्रीति का डर भी उनको सता रहा है। मिस्टर शर्मा, ज्योतिष की बात सही भी हो सकती है, मैंने सुबह गुस्से में जिमी को चप्पल मार दी थी। हाँ महाराज, हाँ सर, ज्योतिष तो बड़ा इंटेलिजेंट है, वो तो कुछ चप्पल चप्पल कह भी रहा था सर, और उसने इसके तो पूरे 1000 रुपए लिए। मैंने झट से 1000 रुपए दिए और भागा भागा आपके पास आया हूँ। बड़ा जिम्मी से बढ़कर है मेरे लिए कोई।
खैर पैसों का फिक्र ना करे, कोई ना कोई बिल बना लेना, लेकिन ये बात मेरी बीवी को पता नहीं चलनी चाहिए। कैसी बात कर रहे हैं सर? वो जिमी का बड़ा ही ध्यान रखती थी। एक बार तो क्या हुआ मिस्टर शर्मा, वो मेरा कंबल उतार के जिमी पे डाल देती थी, मैं चाहे सर्दी में सिकुड़ता रहूं, उसने कभी जिमी को सिकुड़ने नहीं दिया। सब कर्मों का खेल है सर। मिस्टर शर्मा, एक बार मैं सीढ़ियों से उतर रहा था, मेरा पैर फिसल गया, प्रीति भागी भागी आई, उसने तुरंत ही जिमी को उठा लिया और उसे गर्म दूध पिलाया, हॉट वाटर बोतल रखे दी। और आप सर? मैं तो खैर 10-15 मिनट बाद जब होश आया, खुद ही उठ गया था। अच्छा सर, वैसे मुझे कहना तो नहीं चाहिए, पर अगर मिस्टर भंडारी सही समय पे पहुंच जाते सर, तो आज जिमी जिंदा होता सर, ये ऑफिस में घूम रहा होता, मेरे दूसरे हाथ पे भी काट लिया होता। भंडारी से तो मैं बहुत परेशान हूँ। खैर अगर जैकी मर भी चुका है तो उसकी लाश जरूर मिलनी चाहिए। लाश सर? सर मेरे हिसाब से लाश रहने देते, मैडम लाश देख के खामखा परेशान हो जाएंगी। बात तो तुम्हारी सही है, पर दूसरे दफ्तर वाले क्या कहेंगे? इतने बड़े दफ्तर का MD है, कार है, जीप है, इतना स्टाफ है, फिर भी अपने कुत्ते की लाश भी नहीं ढूंढ सका। अगर ऑफिस की प्रेस्टीज का सवाल है तो मैं भीष्म की तरह भीषण प्रतिज्ञा लेता हूँ, जब तक जिमी की लाश नहीं लाऊंगा मैं ऑफिस में कदम नहीं रखूंगा सर। आशीर्वाद दीजिए सर। मिस्टर शर्मा, आई एम प्राउड ऑफ यू। थैंक यू सर। वो जाते जाते जरा स्टेनो को भेज देना, भंडारी का सस्पेंशन लेटर आज मैं लिखवा ही देता हूँ। चार्जेस सर? चार्जेस क्या, नेग्लिजेंस ऑफ ड्यूटी, उसी की वजह से तो जिमी, मेरा मतलब है उसी की वजह से तो टेंडर्स पोस्टपोन हुए। यस सर, यू आर राइट सर, यू आर एब्सोल्युटली राइट सर, आई एम ऑलवेज राइट। शर्मा लाश खोजने के लिए इधर उधर निकल पड़ता है, उसे एक आवारा कुत्ते की लाश सड़क पर पड़ी मिलती है। इस खबर को शर्मा जी तुरंत अपने बॉस भट्टी साहब को फोन करके बताते हैं, लेकिन भट्टी साहब इस खबर को किसी भी तरह अपनी पत्नी प्रीति को बताने से मना कर देते हैं। शर्मा लाश लेकर अपने घर आता है, इसी बीच सुनते हैं कि शर्मा और उसकी वाइफ के बीच क्या बातचीत होती है। हेलो हेलो, सुनिए, आप तो कह रहे थे कि MD साहब का कुत्ता सफेद रंग का है, बट घर में जो बोरे में कुत्ता रखा है वो काले रंग का है। अरे तो और क्या करूं, शहर का चप्पा चप्पा छान मारा, तीन मरे कुत्ते मिले, आपका मकर तीनों काले। फिर क्या है, इसी की लाश को 1.5-2 घंटे पेंट में डाल देंगे, अपने आप सफेद हो जाएगा। नहीं नहीं, मुझे डर लग रहा है अगर गलती से पकड़े गए तो फिर क्या होगा। अरे तुम बड़ा टेंशन लेती हो, मातम के माहौल में कौन देख रहा है कुत्ता सफेद है कि काला। नहीं नहीं, मुझे बहुत डर लग रहा है। तुम टेंशन मत लो, मैं सब संभाल लूंगा। जरा सोचो, यही मौका है, भंडारी का सस्पेंशन हुआ और मेरा सीनियर डिप्टी मैनेजर का प्रमोशन पक्का है। बस तुम ऐसा करो, आज रात को समोसे बनाओ, और हाँ हरी चटनी बनाना, पंडित जी ने बोला है हरी चटनी से खाना, उसके बाद तो प्रमोशन कोई रोक ही नहीं सकता। शर्मा जी लाश को लेके खुश खुश घर आ जाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ भंडारी को कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है। जिमी जैसा कुत्ता खरीदने के लिए बाजार में जाते हैं। अरे भाई साहब, मैं कुत्ता कैसे ले लूं? मैं इसे 5,000 में खरीदा है। पर भाई साहब, मैं तो आपको इसके पूरे 15,000 दे रहा हूँ। 15,000? 15,000? 3 घंटे में कुत्ते की कीमत 3 गुना बढ़ गई। मैं सोच रहा हूँ आदमी प्रॉपर्टी के छोड़ के कुत्ते में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो भाई साहब, मैं सौदा पक्का समझूं? हाँ बिल्कुल, पहले तो पैसे दे फिर लेके जा। ये लीजिए भाई साहब, पूरे 15,000 हैं, मैं जिमी को ले जाऊं? हाँ ले जा, ले जा। थैंक यू भाई साहब। जिमी जिमी जिमी, आजा आजा आजा, जिमी जिमी जिमी। भंडारी जी नया कुत्ता लेकर खुशी खुशी घर आते हैं, लेकिन शर्मा जी जो कुत्ते की लाश लेकर आए थे मिस्टर भट्टी साहब के घर अंतिम संस्कार के लिए पहुंचते हैं। इस दुखदाई समय में सब पूरा दफ्तर मिस्टर भट्टी और उनकी पत्नी प्रीति को सांत्वना देने के लिए इकट्ठा होते हैं। शर्मा जी, बर्फ और तो नहीं मंगवानी? अरे नहीं नहीं, काफी है। देख लीजिए सर, कहीं कम ना पड़ जाए। अरे हमें कुत्ते को तो लेटाना है, कौन सा शरबत बना के पीना। मिस्टर शर्मा, मैंने देखा कुत्ते का तो रंग बदल रहा है। क्या सर? जैसे ही हमने कुत्ते को उस पे डाला बर्फ पे, वो तो काला होना शुरू हो गया। हाँ सर, मैंने एक जगह पढ़ा था
कि ऐसे कुत्ते मरने के बाद रंग छोड़ते हैं सर। अच्छा, जिमी बहुत अच्छी नस्ल का होगा। हाँ सर, वो तो रेयर इटालियन ब्रीड थी सर। सर मैंने एक और बात पढ़ी है, ऐसे कुत्तों को ज्यादा देर देखना नहीं चाहिए, किसी सफेद कपड़े में लपेट के रख देना चाहिए। आंखों पे बुरा असर होता होगा। यस सर, यस सर। मैंने देखा मिस्टर शर्मा, आपकी जनरल नॉलेज काफी अच्छी है। कीप इट अप। थैंक यू सर। डॉक्टर साहब, वैसे तो बड़े खुशी की बात है कि प्रीति की जुबान बंद हो गई, बट क्या है कि उसे सुनने की मुझे इतनी आदत हो चुकी है कि अब मैं शांति सहन नहीं कर सकता। आप घबराइए नहीं, मैं पूरी कोशिश करूंगा। अब अगर जिमी के शक्ल का एक कुत्ता लेके आइए तो शायद उसको कुछ मालूम पड़ जाए। पर डॉक्टर साहब, जिमी जैसा कुत्ता कहाँ मिलेगा, वो तो बड़ी ही रेयर ब्रीड का था। हाँ सर, आपको याद है जब मुझे उसने काटा था, पूरे 14 इंजेक्शन लगे थे सर, मगर कमाल की बात यह है मुझे जरा भी दर्द नहीं हुआ सर, बड़ी रेयर ब्रीड थी सर। सुना डॉक्टर साहब आपने, वो बड़ी ही रेयर ब्रीड थी। साहब, क्या हुआ? भंडारी साहब आए आपसे मिलने बाहर। भंडारी, वो यहाँ क्या कर रहा है? सर, जिमी सर, जिमी। जिमी? शर्मा जी, आपने मुझे धोखा देने की कोशिश की। सॉरी सर। मैं भी कहूँ कुत्ते का रंग कैसे चेंज हो रहा है? सॉरी सर, गलती से मिस्टेक हो गई सर, ब्लंडर हो गया सर, माफ कर दीजिए। गुप्ता, जो कल तुमने सस्पेंशन लेटर लिखा था उस पे भंडारी की जगह शर्मा का नाम डाल दो। नहीं सर। भंडारी साहब, कल से आप सीनियर डेप्यूटी मैनेजर। ये थैंक यू सर, वेरी वेरी थैंक यू सर। कौन कहता है मुंह काला है झूठ का, अरे कौन कहता है मुंह काला है झूठ का, कौन कहता है मुंह काला है झूठ का, कौन कहता है मुंह काला है झूठ का, ये सच है ये सच बोल वाला है झूठ का।